हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। गाइस, ये वाला जो वीडियो है, ये वाला वीडियो मेरा जो माइक ऑर्डर दिया था उसके अनबॉक्सिंग के बारे में मैं किया हूँ। तो आप लोग ज़रूर से चेकआउट करना, पूरा वीडियो देख लेना। मेरा जो माइक है ये लोएस्ट रेट के अंदर बहुत ही बढ़िया माइक मिला है। तो जिन जिन लोगों ने न्यू यूट्यूब पे वीडियो बनाना चाहते हो, मतलब स्टार्ट किया हो अभी, अगर आप लोग भी सोच रहे हो कि एक बढ़िया से माइक लेने के लिए, तो वैसे ये वाला वीडियो आपके लिए है। तो गाइस, वीडियो को पूरा देख लेना। एंड माइक जो है बढ़िया क्वालिटी का है एंड ऑडियो साउंड जो है बढ़िया है। तो गाइस, वीडियो चेकआउट कर लेना। तो चैनल पे जो लोग न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस, चलो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं।